बेवकूफ किसान बर्फ से हेलीकॉप्टर बना रहा था। चंद दिनों में बर्फ से बना हुआ हेलीकॉप्टर तैयार हो गया। ये खबर पूरे गांव में फैल गई और सारे गांव वाले हेलीकॉप्टर देखने आ गए। किसान बर्फ के हेलीकॉप्टर को हवा में उड़ा लेता है। नीचे गांव वाले हैरत से उसे उड़ता हुआ देख रहे होते हैं। अचानक शदीद गर्मी की वजह से बर्फ का हेलीकॉप्टर पिघलने लगता है और किसान नीचे जमीन की तरफ गिरने लगता है। लेकिन किसान इतना भी बेवकूफ नहीं था। उसने साथ एक पैराशूट रखा हुआ था। फौरन बैग खोलता है, पैराशूट खुल जाता है और वो आराम से जमीन पर उतर आता है। लेकिन बर्फ का हेलीकॉप्टर रोने लगता है और कहता है, आप लोग सब्सक्राइब क्यों नहीं करते?